गौतमेश हनुमान मंदिर सोनबरसा से पंडित श्रीनाथ मिश्रा आपके समक्ष कुछ शुभकामनाएं लेकर आया हूं। आप इसे धैर्य से सुने। मैं चाहता हूं और हनुमान जी से रोज पूजा करते समय मैं प्रार्थना करता हूं कि हे प्रभु, दुनिया का सारा दुख मुझे दे दीजिए, परंतु दुनिया सुखी रहे, स्वस्थ रहे, यह मेरी मनोकामना आप पूर्ण कीजिए। कुंती ने भी भगवान से यही मांगा कि हे भगवान, मुझे विपत्ति दीजिए, क्योंकि विपत्ति में ही मुझे आप याद आते हैं। इसलिए मैं आप लोग को 2022 नव वर्ष मंगलमय की शुभकामना करता हुआ आपको घरेलू 2 नुस्खे दे रहा हूँ, आगे भी देता रहूँगा। आपके संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए दमा, सर्दी, खांसी, बुखार, कैसा भी पुराना रोग हो, आप इस नुस्खे को आजमाइए और पूर्ण लाभ पाइए। यह नुस्खा है हरसिंगार के पत्ता, गूम के पत्ता, अजवाइन, सेंधा नमक और हल्दी। इसको औंठी बना करके सुबह आप 21 दिन तक पीजिए। आपका बुखार, दमा, खांसी से पूर्ण आराम मिलेगा। यह मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है और नवयुवकों को, स्त्रियों को, बच्चों को एलर्जी जो होती है इस समय ठंड के मौसम में, उसके लिए लवंग, गोल मिर्च तावे पर भूज करके उसमें गरम करके अदरक को रस मिला दीजिए और शहद के साथ चाटिए। आप संपूर्ण सुबह सुबह खाली पेट उसको आजमाइए, आप संपूर्ण स्वास्थ्य लाभ करेंगे। यही मेरी शुभकामना है। आपका नव वर्ष 2022 मंगलमय हो। मैं सदैव हनुमान जी से प्रार्थना करता हूँ और करता रहूँगा कि हे प्रभु, सारे संसार को सुखी बना दीजिए। मेरी यही अभिलाषा है और यही सपना है कि आप स्वस्थ रहें, निरोग रहें। पशु पक्षी, जीव जंतु सभी मेरे मित्र हैं और आप भी मित्रवत व्यवहार कीजिए, किसी से द्वेष न कीजिए। आपका पंडित श्रीनाथ मिश्रा। जय श्री राम।